पॉसिबिलिटीज विद सुजोग। बहुत ठंड है, दिल्ली में ठंड पड़ने लगी है और मैंने अपने आप को अच्छे से कवर कर लिया है। अगर आप कवर नहीं करेंगे तो पता है ना क्या होगा, वही कोल्ड, कफ, छींके, सर्दी, जुकाम। तो आप समझ गए होंगे कि इस वीडियो में मैं किस बारे में बात करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, ये है तो बहुत कॉमन प्रॉब्लम, पर जब होती है ना तो बहुत इरिटेट करती है, बहुत थका देती है। सो वेलकम टू दिस वीडियो। हेलो माय हैप्पी सोल्स, मेरा नाम प्रीति खन्ना है और मैं एक सुजोग थेरेपिस्ट और हीलर हूँ। तो आज इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो ये थका देने वाली इरिटेटिंग प्रॉब्लम जो है ना, कोल्ड एंड कफ, ये कभी भी कैसे भी और कहीं भी शुरू हो जाती है। ज़रा सा मौसम बदला नहीं कि कोल्ड हो गया, ठंड में अपने आप को कवर नहीं करा तो कोल्ड हो गया, अगर डस्ट से एलर्जी है और डस्ट उड़ी तो कोल्ड हो गया, अगर ऑटोमेटिकली किसी को कोल्ड है तो वो तो फिर फ्री में गिफ्ट मिल जाता है, कोल्ड हो गया। और किसी किसी की तो टेंडेंसी होती है कि सुबह उठे नहीं कि छींके शुरू, जुकाम शुरू, नाक बहनी शुरू, तो वो डेली एक्सपीरियंस करते हैं। आज का वीडियो है ना, इसमें एक बहुत ही प्यारे से गेस्ट मेरे साथ हैं। ये छोटे से हैं, नन्हे से हैं, पर बहुत सालों से इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं और इनके पेरेंट्स इस चीज़ को लेके बहुत परेशान थे। तो जब मैं इनके बारे में बात करती हूँ ना, तो इनके बात करते ही मेरे चेहरे पे स्माइल आ जाती है और मैं चाहती हूँ ये स्माइल आपके चेहरे पर भी आए। तो चलिए आइए इनको सुनते हैं। Hi everyone. Today I would like to share my experience with Sujog therapist Ms. Priti Khanna. My son, who is 8 years old, have been having lots of problem of cold, sneezing, runny nose, and dry skin around his nose when he gets cold. I mean, it was almost for 5 to 6 years that he was going through this problem. But after taking a sujok therapy, I must say, it's just like a miracle that he actually got cured in just 3 to 4 settings. And yes, now he doesn't have any cold problem which he had earlier, like in the middle of the night getting up and getting a runny nose, very bad cold. But now it's almost cured, and now we are not facing such problems. So yes, I'm so thankful that I got to know about this sujok therapy through our therapist Preeti Khanna. And yeah, it was a very fun session. I mean, even my kid used to enjoy having a session of sujok therapy. Playing and learning. It was like almost a very fun kind of a session we used to have, and he used to enjoy also. So yes, I would just say thank you so much. And yes, say thank you. थैंक यू। है ना क्यूट पूजित? देखा आपने कैसे पूजित को सुजोग थेरेपी से आराम मिला। बिना मेडिसिन के ही आप अपना कोल्ड एंड कफ ठीक कर सकते हैं। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका ट्रीटमेंट लेकर आने वाली हूँ, जो कि बहुत ही सिंपल और ईजी है और आप खुद अपने आप कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी के काम आ सकता है तो वीडियो को शेयर करिए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं @sujok_therapist_preeti। तो मैं जल्दी मिलती हूँ एक नए वीडियो में।